अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। मैं भी आपकी दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी आज हम अपनी सिस्टर के घर आए हुए थे इनसे मिलने के लिए, घूमने फिरने के लिए। तो ये हमारे लिए खाना रेडी कर रही हैं जिसमें बहुत ही मज़ेदार सी आइटम होंगी। तो आप लोगों ने पूरी वीडियो वॉच करनी है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी। अच्छा नहीं है। बोलने को प्यारे बहन भाई, इधर तैयारी हो रही है चिकन पकोड़ा की, जिसमें इन्होंने प्याज, उसके साथ आलू, हरी मिर्च छोटी छोटी छील के काट ली है। और उसमें अब इन्होंने चिकन ऐड किया है जिसके छोटे छोटे पीस काट लिए थे। और बेसन डाल के अब ये इसमें सूखे मसाले डाल देंगी, जिसमें लाल मिर्च, नमक और हल्दी। पतला ठीक है, सही बोलती है। इधर बच्चे खेलने में बिज़ी हैं प्यारे बहन भाई, और दूसरी तरफ जो है हमारा खाना बन रहा है, जिसके लिए अब घी गरम किया जा रहा है चिकन पकोड़ा बनाने के लिए। अब इसमें पकोड़े डालकर फिर हम फ्राई कर लेंगे। क्या तक मैं आप देहाती में क्रोनी कर देता हर गली तू आती ना साल के मतलब फोन टाइम कैन पकोड़े बड़े पे जो जब ये चाह रहे हैं ये चाह भी ना काम मोगे तो समझ गया डब्बा में चाह नहीं हां ऐसे ही अंदर मैक्रोनी चाहे तो कब ख्याल करके मत ये मैक्रोनी भी हम दूध रखा मैक्रोनी कब बनेगी।
लजवा ना बैठा दी इधर जो है चिकन पकोड़े रेडी हो रहे हैं और दूसरी तरफ जो है वो सिस्टर चिकन बिरयानी रेडी कर रही हैं, जिसमें उन्होंने प्याज फ्राई करके चिकन डाल दिया था। उसकी भुनाई करने के बाद टमाटर और अब हरी मिर्च भी डाल दिया। अब मसाले की अच्छी तरह से भुनाई करेंगी, लहसुन डालकर फिर इसके बाद जो है ये चावल इसमें मिक्स करेंगे। बोटियां गाल दो ठीक है ना कि पानी साड़ी थी प्यारे बहन भाई, बिरयानी का मसाला रेडी हो गया था तो सिस्टर ने उसमें पानी डाल दिया था। पानी का बॉयल आ गया है तो अब इसमें चावल डाल रही हैं। तो दूसरी तरफ मैं पकोड़े खाने में बिज़ी हूँ। पकोड़े जो है जैसे ही बन रहे हैं बच्चे भी एक एक करके सारे खाते ही जा रहे हैं। सही है, मेरे को बस ही का टेंशन है क्या। तो जी प्यारे बहन भाई, हमारी बिरयानी रेडी हो चुकी है। इसका पानी जो इसमें मिक्स किया था वो भी खुश्क हो गया है, चावल भी हमारे गल गए हैं। तो अब इस पर दम लगाने का टाइम है। दम लगाने से पहले हम डालेंगे इसमें फूड कलर जो है बिरयानी के कलर को देने के लिए। इसमें हर तरफ से अच्छी तरह से थोड़ा थोड़ा फैला लेंगी सिस्टर, फिर इसके बाद 10-15 मिनट के लिए दम देंगे। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, देखें मेरे प्यारे बहन भाई, हमारी बिरयानी रेडी हो गई है। बहुत ही मज़ेदार सी बिरयानी रेडी हो गई है। आज जो है हमें चावल वो नहीं मिले अच्छे वाले, तो ये जो है टोटा चावल हैं, लेकिन इसमें भी बिरयानी बहुत ही मज़ेदार बनी है। तो हमने पकोड़े पहले ही खा लिए थे, वो हमारा स्टार्टर हो गया था। जैसे ही बनते जा रहे थे बच्चे भी हम बड़े भी एक एक करके खाते ही जा रहे थे, तो इसलिए वो पहले खा लिए थे। अब पेट में और जगह है तो अब ये बिरयानी खा लेंगे हम। तो प्यारे बहन भाई, खाना रेडी हो गया है। तो इसका किचन की हालत कुछ इस तरह से है और इधर जो है हमारी बिरयानी का पूरा पतीला ही ख़त्म होने वाला है, एंड पे है। तो हम जल्दी से खा लेते हैं बोटियाँ निकाल कर, कहीं ऐसा ना हो कि चावल भी बच जाएँ और बोटियाँ भी हमारी रह जाएँ। तो जल्दी से पहले बोटियाँ मैं खा लेती हूँ, उसके बाद जो है घर भी जाना है, तो फिर जल्दी से घर जाते हैं हम। प्यारे बहन भाई, ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मुझे अपनी दुआओं में याद कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।